अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये गाड़ी 2010 मॉडल होंडा सिविक रिबॉन है। इसकी जो सिक्योरिटी की लाइट है ना, इग्निशन ऑन करने पर वो ऑफ़ नहीं होती, ऑन ही रहती है और फ्लैशिंग करती रहती है। तो हमने इस सिक्योरिटी की लाइट का एरर को ख़त्म करने के लिए, गाड़ी को ओके करने के लिए इसका ईसीएम भी रिप्लेस किया था, लेकिन मसला फिर भी हल नहीं हुआ। अभी इंजन कंपार्टमेंट में ईसीएम के कनेक्टर के रिलेटेड जो इसका फॉल्ट था ना, वो आपके साथ हम शेयर करने लगे हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। ये आप इसकी वायर देख रहे हैं, रेड सी वायर। इस वायर का सीन ये था कि इसकी जो आइसोलेशन है ना, वो ऊपर से ठीक थी, और जो अंदर से थी ना, जो वायर होती है वो अंदर से ब्रेक थी। हल्का सा हमने इस वायर को पीछे की तरफ खींचा तो ये वायर ना टूट गई थी। तो अभी इस वायर को हम आपस में कनेक्ट करते हैं और फिर गाड़ी को सेल्फ लगा कर ना चेक करते हैं। उम्मीद है कि जब जैसे हम इग्निशन ऑन करेंगे ना, तो इंशाल्लाह जो हमारी सिक्योरिटी की लाइट फ्लैशिंग कर रही है इग्निशन ऑन के दौरान, तो जैसे इग्निशन ऑन करेंगे तो सिक्योरिटी की लाइट ऑफ हो जाएगी, और जैसे सेल्फ लगाएंगे तो इंशाल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। पहले हम जैसे ही गाड़ी को क्रैकिंग करवाते थे तो जो इसकी सिक्योरिटी की लाइट है ना, वो ऑन ही रहती थी और गाड़ी स्टार्ट नहीं होती थी। खुदा उनकी मदद करते हैं जो खुदा की मखलूक की मदद करते हैं। और अभी इसका सिक्योरिटी जो है ना, इग्निशन ऑन करने लगे हैं। जैसे इग्निशन ऑन किया, आप देख सकते हैं इसकी सिक्योरिटी की लाइट ना ऑफ हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी भी स्टार्ट हो गई है।